نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون محترم علماء حضرات بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں آج کا یہ 15 روزہ پروگرام جو آپ کی مسجد میں منعقد ہوا ہے الحمدللہ اس پروگرام کے اندر علماء کی ایک لمبی جماعت موجود ہے کئی عالم آپ کے سامنے خطاب کر چکے ہیں اور بہت ساری قیمتی باتیں آپ کے سامنے آئیں اور آپ کے لیے اسپیشل یہ اعزاز ہے کہ آج الحمدللہ علماء کی ایک تعداد جو آپ کے تمام جلسوں سے زیادہ آج موجود ہے الحمدللہ یہ آپ کے لیے اعزاز کی بات ہے اور سارے بیانات سننے کے بعد میں چند چیزیں اس تعلق سے آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا سب سے پہلے ہم یہ جان لیں کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بھیجا ہے تو ہم یہ بھول گئے ہیں کہ اس دنیا میں بھیجنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کو ختم کرنے والا ہے پھر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور جو کچھ ہم نے کیا ہے پوری زندگی کے اندر اس کا حساب دینا ہے اگر یہ بات ہمارے ذہن کے اندر رہے کہ دنیا میں بھیجنے کا اور ہمارے آنے کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے تو جتنی لاپرواہی ہماری زندگی میں دین کے تعلق سے چل رہی ہے اپنی آخرت کے تعلق سے چل رہی ہے آخرت کی تیاری کے تعلق سے چل رہی ہے شاید اس کا پرسنٹیج بڑھ جائے کیونکہ ہم یہ بھول چکے ہیں کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر اس دنیا کی تیاری کے لیے بھیجا ہے یہ بھول گئے ہیں ہم کہ اللہ نے اس دنیا کے اندر ایک عمر دے کر کے اس جو لا فانی زندگی ہے اس کی تیاری کے لیے بھیجا اگر یہ پوائنٹ ہمارے ذہن کے اندر ہمیشہ رہے تو پھر دنیا کے اندر جس طرح سے ہم کھو گئے ہیں اور جس طریقے سے دنیا کو ہم نے کیا سمجھ لیا ہے ہمیشہ رہنے والی جگہ اور آباد رہنے کی جگہ سمجھ لیا ہے شاید یہ سوال ہمارے ذہن و دماغ سے دور ہو جائے کامیاب کون ہے اس تعلق سے چند باتیں آپ سنیں جب یہ سوال ہمارے سامنے آتا ہے کہ کامیاب کون ہے اگر یہ سوال آج آپ کے سامنے رکھا جائے تو یقیناً ہر انسان کا ایک اپنا نظریہ ہوگا وہ مختلف مثالیں دے کر کے مختلف طریقے سے مختلف طریقے کے افکار و خیالات رکھتا ہے کہ کامیاب تو وہ انسان ہے جس کے پاس دنیا کا عیش و عشرت ہو کامیاب تو وہ انسان ہے جس کے پاس دنیا کا ایک اچھا محل موجود ہو دنیا کی اچھی تجارت موجود ہو دنیا کی زمین و جائیداد اس کے پاس موجود ہو کھانے کے لیے بے شمار رزق اس کے پاس موجود ہو پہننے کے لیے بے شمار لباس اللہ تبارک و تعالیٰ کے اگر موجود ہیں تو وہ کامیاب ہے ہمارا یہی نظریہ ہے کہ وہ انسان بڑا کامیاب ہے اس نے اپنی کم عمری کے اندر اچیو کر لیا یہ ہمارے نظریات ہیں ہم مثالیں دیتے ہیں فلاں کا بچہ ابھی 30 سال کی عمر میں ہے لیکن اس نے کیا کر لیا اچھی جاب اس کو لگ گئی ہے وہ تو کامیاب ہو گیا وہ اس کا کیریئر بن گیا ہے اس کیریئر کے اندر اس زندگی کے سوار کے اندر اس زندگی کو کامیاب بنانے میں
ये हमने कभी जानने की कोशिश नहीं की है, जिसने दुनिया के अंदर अपने करियर को बना लिया है, अपने आप को उसने किसी हद तक पहुंचा करके अचीवमेंट कोई हासिल कर लिया है, अचीवर वो बन गया है, ठीक है, वो सारे बयानात आपके सामने आए हैं, दीनी तालीम के ताल्लुक से, दुनियावी तालीम के ताल्लुक से, ये तमाम चीज़ें एक हैं। एक मुसलमान की ज़िंदगी का मकसद खुतबाए जुमा में दो खुतबे तालीम के ताल्लुक से मेरे रहे, उसमें जो लोग वहाँ हाजिर थे उन्होंने मुफस्सल सुना कि तालीम चाहे जिस तरह की हो, अगर एक मुसलमान हलाल का ख्याल करते हुए जिस तरह की भी तालीम को हासिल करता है अल्लाह की रजा के लिए, वो उसके लिए इबादत है। इससे बड़ी बात और क्या होगी? उसकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा अगर वो अकीदा तौहीद के मुताबिक है, हलाल और हराम की शर्तों के मुताबिक है, अल्लाह की रजा के लिए है, तो जो उसने अपनी पढ़ाई का वक्त लगाया है और जो उसने पढ़ाई के बाद डिग्री हासिल की है, उसके बाद जो उसने जॉब हासिल की है, उसमें तमाम शराइत अगर मौजूद है, तो वो इंसान अल्लाह की निगाह में कामयाब भी है और अल्लाह तबारक व तआला की रजा के अंदर भी है और वह अल्लाह तबारक व तआला की खुशनूदी के अंदर है। तो कामयाब कौन है, ये मिसाल अगर हमारे नज़रियात के ताल्लुक से दी जाए तो हम उन लोगों को महज कामयाब मानते हैं जिन्होंने दुनिया के अंदर सिर्फ दुनिया को कमाना और दुनिया की दौलत को कमाना और दुनिया के अंदर एक नाम को अपना शो करना और उस नाम को कमाने और दिखाने के लिए हलाल और हराम की तमीज़ को खो देना और उसमें चाहे वो बिल्डिंग बनाने में हो, चाहे वो ज़मीन और जायदाद खरीदने में हो, चाहे वो प्लॉट खरीदने के अंदर हो, उसका नाम किसी तरीके से शो हो जाए, ये मुसलमान भी कर रहा है। इसी तगो दो के अंदर लगा हुआ है, मेरा नाम किस तरीके से चार लोगों के अंदर आ जाए, किस तरीके से मेरा नाम और मेरा रिश्ता बड़े किसी ओहदेदारान से हो जाए, मेरा ताल्लुक किसी बड़े से बड़े उस ओहदेदार से हो जाए जिसका मामला दुनिया के अंदर चलता है। ये इंसान लगा, मुसलमान इस तगो दो में लगा हुआ है, ना वो मुसलमान कामयाब है अल्लाह की निगाह में जो दुनिया को कमाने में हलाल और हराम की तमीज़ को खो करके दिनों रात एक दूसरे के हुकूक़ की पामाली करके माल को जमा कर रहा है, फिर उस माल से बिल्डिंग तैयार करता है और फिर उस बिल्डिंग को बना करके उस पर लिख देता है हादा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब के फजल से लाया, कमां से है, कहां से है, किस तरह से कमाया है, किसका छीना है, किस तरीके से उसने उसको जो है किसको सता करके माल को हासिल किया है, हम उसको कामयाब कहते हैं। किसी के माल को देखकर के कामयाबी का लकब लगा दिया है, किसी की बिल्डिंग को देखकर के कामयाबी का लकब लगा दिया, किसी की डिग्री को देखकर के हमने ये कह दिया कि वो बड़ा कामयाब है, उसने बड़ा कम उम्र के अंदर बड़ी दौलत कमाई है, बड़ा नाम कमाया है, उसने बड़ा नाम रोशन कर लिया। अगर इस नाम रोशन करने में दीन नहीं है, तौहीद नहीं है, अल्लाह की रजा नहीं है, तो अल्लाह के यहाँ कामयाब नहीं है। कुरान करीम फुरकान हमीद के एक आयत करीमा मैंने पढ़ी, वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, अल्लाह ने कह दिया है कि सुन लो, हमने जिन्नात और इंसान को महज अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। जब अल्लाह ने इतनी बड़ी बात बयान फरमा दी है तो हमारी इस पूरी ज़िंदगी के सर्किल के अंदर अल्लाह की इबादत तो है ही नहीं। हम सुबह में निकलते हैं अपने कारोबार में और शाम में नहीं रात के किसी आलम में आते हैं और आने के बाद पूरे दिन का कैलकुलेशन करने के बाद जब हम देखते हैं पांच वक्त की नमाज़ों में से कोई एक वक्त की नमाज़ भी नहीं है। पांच वक्त की नमाज़ें अल्लाह ने हम पर फ़र्ज़ की, मुसलमान कौन कामयाब है अल्लाह की निगाह में? वो मुसलमान कामयाब है, वो अल्लाह का बंदा कामयाब है जिसने सुबह से शाम तक पांच वक्त की नमाज़ अदा की है और उसने अपनी तिजारत के अंदर हलाल का ख्याल किया है, उसने अपने माँ बाप का ख्याल किया है, उसने जो है ये देखा है मेरी ज़बान से, मेरे हाथ से और मेरे पैरों से, मेरी निगाह से, मेरे दिल से किसी को कोई तकलीफ़ तो नहीं पहुँची, वो कामयाब है। हम सुबह से लेकर के शाम तक न जाने कितनों को अपनी ज़बान से, न जाने कितनों को अपनी निगाहों से, न जाने कितनों को अपने हाथ और पैर से ज़दोकोब कर देते हैं, पामाल कर देते हैं, उसको तकलीफ़ देते हैं और तकलीफ इस हद तक देते हैं कि उसका दिल रोता है, उसकी आंखों से आंसू निकलते हैं, वो मजबूर है, वो मजबूर और मज़लूम है और हम उस पर दिन रात ज़ुल्म करते और कहते हैं कि हम कामयाब हैं। यही तो कहा था कुफारे मक्का ने,
जब अल्लाह तबारक तआला के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया गया, अल्लाह के रसूल को दावत का मिशन दिया गया, अल्लाह के रसूल ने मक्का की उन वादियों के अंदर जिसको दौरे जाहिलियत के नाम से मौसूम किया जाता है, उन वादियों के अंदर अल्लाह के रसूल ने तौहीद का दर्स दिया और आपकी मेहनत से, आपकी लगन से लोग तौहीद में आ गए और वो नादार मुसलमान, वो कमज़ोर और मजलूम लोग मुसलमान हुए, तो उन कुफ्फारे मक्का ने कह दिया ये कमज़ोर हैं, ये नादार हैं, ये तो मजलूम थे, अगर इस दीन के अंदर हक होता, बेहतराई होती तो हमें पहले ये नसीब होता। आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं मुसलमानों के अंदर भी, जो नाम निहाद मुसलमान हैं, जो कमज़ोर और मजलूम मुसलमानों पर ताना करते हैं, ये तो थर्ड क्वालिटी के हैं, पुराने ज़माने के हैं, इसलिए तो गरीब हैं, इसलिए तो ये हमारे हिसाब से नहीं चलते, हमारा कल्चर मॉडर्न कल्चर है, हमारी सोसाइटी के नहीं है, हमारे नज़रिए के नहीं है, यही कुफ्फारे मक्का ने कहा था। यही अल्फाज आज के मुसलमानों के, उन मॉडर्न मुसलमानों के जिन्हें अल्लाह ने ज़रा सी दौलत दे दी, जिन्हें अल्लाह ने ज़रा सा इल्म दे दिया, दुनियावी मैं कहूँगा, और जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने ज़रा सी शोहरत दे दी, जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने ज़रा सी खूबसूरती दे दी, जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने जिस्मानी एतबार से थोड़ा सा कदो कामत के एतबार से ज़रा तवाना बना दिया, वो कमज़ोरों पर ज़ुल्म कर रहा है, दिनों रात मुसलमान मुसलमान पर जुल्म कर रहा है और कहता है कि मैं अल्लाह की निगाह में बेहतर हूँ। वकाल लदीन कफरू लिल्लदीन आमनू, काफिरों ने ईमान वालों के हक में अल्फाज कहे थे कि अगर जो ये मुसलमान हुए हैं अगर इसमें बेहतराई होती तो माँ सबकून अले, हमसे पहले सबकत नहीं कर सकते थे। और आज यही नज़रिया मुसलमानों का मुसलमानों के लिए बन गया, मुसलमान मुसलमान के लिए नज़रिया बना बैठा और कहता है मैं कामयाब हूँ, अल्लाह की निगाह में वो कामयाब है ही नहीं। कामयाब वो हैं जो अल्लाह की इबादत में लगे हुए हैं, अल्लाह तबारक व तआला की मंशा वाले काम कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी के लम्हात में उन्होंने अपनी ज़िंदगी के लम्हात को अल्लाह की रज़ा के लिए वक्फ कर रखा है, दीन की खिदमत करते हैं, मसाजिद की खिदमत करते हैं, मदारिस का ख्याल करते हैं, गरीबों का ख्याल करते हैं, यतीमों का ख्याल करते हैं, गोया कि वो सारी सिफात जो एक ईमान वाले की ज़िंदगी में होना चाहिए वो सारी उनकी ज़िंदगी में है, वो कामयाब है। क्या फरमाया रब ने सूरह अशर के अंदर, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम है ज़माने की दुनिया के सारे इंसान घाटे के अंदर, इस बात को सुन ले समझ ले, चंद मिनट में आपके सामने सिर्फ बात रखूँगा, अगर ये नज़रिया हमारे जहन में बैठ जाए और हमारे जहन में ये बात समझ में आ जाए कि अल्लाह की निगाह में कामयाब कौन है। दुनिया में तो हम अपने आप को समझा लेते हैं कि हम कामयाब हैं, हमारे पास दुनिया की सारी दौलतें मौजूद हैं, हम मुसलमान घराने के अंदर पैदा हो गए, महज मुसलमान घराने के अंदर पैदा होना कामयाबी की अलामत नहीं है। कितने ऐसे नाम निहाद मुसलमान और मोमिन जो ये मुसलमान जिनके बारे में रब ने कहा है कि उनमें से अक्सर मुशरिक हैं, अक्सर मुशरिक, इस आयत करीमा को अक्सर मैं अपने खिताब के अंदर इशारा देता हूँ कि जो कहते हैं हम मुसलमान हैं, मुसलमान घराने में पैदा हुए, रब ने ये उन पर ठप्पा लगा दिया कि उनमें से अक्सर मुशरिक हैं। सोचना इस बात को कि अक्सरियत के अंदर 50% से ऊपर की तरफ जाएंगे, 60%, 70%, 80%, 75%, ये जो परसेंटेज ऊपर की तरफ जाता है ये अक्सरियत के अंदर आता है, और अक्सरियत में कम से कम 75 से ऊपर की तरफ आप जाएं, 75% तो मान लें अक्सरियत के अंदर, तो 75% अगर मुसलमानों को देखा जाए कि वो नाकाम है, उनमें से अक्सर मुशरिक हैं, तो उनका ठिकाना कहाँ होने वाला है, वो कामयाब कहाँ रह गए। कामयाब होने वालों में 25% आएगा, और 25% में भी जब रब्बे जुलजलाल के दरबार में हिसाब व किताब होगा और रब पूछेगा मैंने तुम्हें माल दिया था, मैंने तुम्हें तवानाई दी थी, मैंने तुम्हें जवानी दी थी, मैंने तुम्हें जो है मैंने तुम्हें मकाम व मरतबा दिया था, तुम्हें मैंने जो कोई मंसब दिया था, तुमने उसका क्या फ़ायदा दिया दीन को, मेरे दीन को क्या फ़ायदा पहुंचाया। जवाब नहीं होगा उनके पास,
क्योंकि हमारी मेहनत दीन के लिए नहीं है, हमारी मेहनत इस बात पर नहीं है कि हमें अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए भेजा है, अपनी ज़िंदगी को, ये हमारी ज़िंदगी जो हमें दी है रब ने वो आखिरत की तैयारी के लिए दी है, मज़े लेने के लिए नहीं, दुनिया में मज़े और ठिट्टे उड़ाने के लिए नहीं। इस ज़िंदगी में अगर मुसीबतें उठा करके दीन की खिदमत करोगे, अपने वक्त को दीन के लिए दोगे, मसाजिद को बोसीदा हाल होने से महफूज रखोगे, इनका पासो ख्याल रखोगे, तो आप कामयाब हो सकते हो, नहीं तो नहीं। दोस्तों हम ये देखें, अपनी पूरी ज़िंदगी में हमने अब तक अपनी पूरी ज़िंदगी के अंदर कोई ऐसा कारनामा किया है क्या कि जिसके बदौलत या जिसके वसीले में अगर हमें कभी ज़रूरत पड़ जाए दुआ मांगने की और हम रब के सामने कहीं हम फंस गए हैं, ज़िंदगी की किसी लम्हात में बैठे हैं या किसी लम्हात में हम रब के सामने बैठ कर के हम दुआ मांगे कि अल्लाह हमने अपनी ज़िंदगी में फला कारनामा महज तेरी रजा के लिए किया था, अल्लाह उस अमल की वजह से, उस अमल के बदले में, उस अमल के वसीले में, आमाल सालिहा के वसीले में मुझे माफ़ कर दे, मुझसे इस बला को हटा दे, मुझे इस मुसीबत से निकाल दे, मुझे इस आफत से दूर कर दे, तो शायद एक भी कारनामा हमें हमारी ज़िंदगी के अब तक के पीरियड्स के अंदर नहीं मिलेगा। वो गार वालों का वाक़ याद करें, फंस गए थे गार के अंदर, उन्होंने अपनी अपनी ज़िंदगी के उन लम्हात को देखा था कि हमने कोई क्या ऐसा कारनामा मैद अल्लाह की रजा के लिए किया है जिसकी को हवाला दे करके हम रब से, अब यहाँ वही बचा सकता है, बचाता तो हर जगह अल्लाह ही है, लेकिन किसी बायाबा जंगल के अंदर, किसी रेगिस्तान के अंदर फंस जाए, किन्हीं झाड़ियों के अंदर फंस जाए और कोई इंसान न दिखाई दे, वहाँ मैद रब्बुल जलाल का जो अकीदा और कुल होता है, एक काफिर के दिल के अंदर भी पेवस्त हो जाता है, फिर क्या मांगोगे? कुछ नहीं किया हमने, महज दुनिया के मज़े लिए हैं, दुनिया की नेमतें जो अल्लाह ने हमें दे रखी हैं उनको उड़ाया है, और उनमें न गरीबों का हक है, न यतीमों का हक है, न मसाजिद का हक है, न मदारिस का हक है, कोई हक अदा नहीं किया हमने। दोस्तों हम कामयाब कैसे हो सकते हैं? कामयाब वो है जो रब ने कहा है, इन्नल इंसान लफी खुसर, सारे इंसान घाटे के अंदर हैं, इंसान जितने भी हैं सारे नुकसान के अंदर हैं, इल्लल लदीन आमनु वामिलुस्सालिहात, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और ईमान नहीं लाए, ईमान लाने के बाद आमाल सालिहा करते रहे। ये भी मुसलमानों को समझना चाहिए कि ईमान के अंदर पैदा तो हो गए मुसलमान घरानों में, लेकिन ईमान नहीं है, ईमानी आमाल नहीं है, और ईमानी सिफात नहीं है। जो ईमान की सिफात हैं, जो ईमान की क्वालिटीज़ हैं, जो ईमान के हैबिट्स हैं, जो आदतें हैं, जो अल्लाह ने कुरान में सिफात मोमिन की बयान फरमाई है, वो सिफात है ही नहीं हमारे अंदर। तो कामयाब तो अल्लाह की निगाह में वही है दोस्तों जो अल्लाह के लिए है, मन कान अल्लाह ही कान अल्लाह लहू, जो अल्लाह का हो गया अल्लाह उसका हो गया। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम वही सब्बित अकदामकुम, अगर अल्लाह की मदद करोगे, अल्लाह के दीन की मदद करोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और मज़ीद एहसान ये करेगा कि तुम्हें साबित कदम कर देगा। हर इंसान शिकायत करता है, मैं परेशान हूँ, कदम लहक रहे हैं, कदम लड़खड़ा रहे हैं, हालात से दो चार हूँ, औलाद ने परेशान कर रखा है, रिश्तेदारों ने परेशान कर रखा है, कारोबार से टूट गया हूँ, आफत और बलाओं के अंदर मैं टूटा हुआ हूँ, ये सारी शिकायतें करते हैं, लेकिन हमने ये कभी नहीं सोचा इन आफत और बलाओं का सबब हमारे गुनाह हैं, हमारी आफतें हैं, हमारे करतूत हैं, हमारे अल्लाह से दी हमारा अल्लाह से अपना रिश्ता तोड़ना इसके असबाब हैं, हमने ये कभी नहीं ध्यान दिया। कारोबार की शिकायत करते हैं, आफतों की शिकायत करते हैं, परेशानियों की शिकायत करते हैं, ये नहीं देखते कि हम अल्लाह के लिए क्या कर रहे हैं, तो अल्लाह की निगाह में कामयाब नहीं हो सकते। चाहे लिबास हम सफ़ेद बना ले, दाढ़ी रख ले चेहरे पर, सर पर टोपियाँ ओढ़ कर के घूमें, या अल्लाह के यहाँ पैमाना नहीं है। मैं अक्सर कहता हूँ ये पैमाना अल्लाह के यहाँ नहीं है, पैमाना है अल्लाह ने जो बयान फरमाया है कि मुसलमान वो है, ईमान वाला वो है, अल्लाह की निगाह में वो ईमान वाला कामयाब है जिसके अंदर ईमानी सिफात है। ईमानी सिफात क्या है? 18वां पारा आप पढ़ें, रब्बे जुलजलाल ने शुरू ही में आधे सफ़ा तक 18वें पारे में ईमान की सिफात बयान फरमाई है। ईमान की सिफात वो है, रब ने बयान
फरमाया है कामयाब कौन है, कद अफलाह मन तज़क्का, कामयाब वो है जिसने अपने आप को पाक कर लिया। कि हमने कभी सोचा कितने गुनाह हमारी ज़िंदगी में है, सुबह से लेकर शाम तक जिना का गुनाह है, जुआ है, सट्टा है, ब्याज है और हुकूकुल इबाद है, और न जाने ऐसे कितने इल्ज़ाम के ताल्लुक से, और गीबत के ताल्लुक से, तजस्सुस के ताल्लुक से, हुकूकुल इबाद की पामाली के ताल्लुक से बेशुमार गुनाह हमारी ज़िंदगी में है, और हम पक्के सच्चे मुसलमान हैं। और हमें तो ये लगता है, खुसूसन तो मैं लफ्ज़ कहना चाहूँगा कि अहले हदीस तो इतना बड़ा खाम ख्याली के अंदर है, धोखे के अंदर है, उसे तो न जाने कहाँ से जहन में बैठ गया हम अहले हदीस हैं, कुछ तो हमारे साथ ख़ास है, कुछ तो अल्लाह हमारे साथ ख़ास करेगा, कहीं ना कहीं तो हमें कुछ ना कुछ तो हमें कंसेशन मिलेगा। ये कंसेशन नहीं मिलेगा, वो आयत करीमा जहन के अंदर रखा करो, अक्सरियत में आप भी शामिल हो सकते हो, क्योंकि कितने अहले हदीसों ने तो अपने अकीदे को ख़राब कर दिया। आप अकीदा तौहीद की बात करते हो, अहले हदीसों के नस्लों को देख लो, जिन औरतों को घरों में लेकर के आए निकाह के नाम पर, उन औरतों ने बच्चे आपके हैं, नस्ल आपकी है, खून आपका है, गले में बांध रखा है, हाथों में बांध रखा है, पैरों में बांध रखा है, शोहर कुछ नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि लाया अपने ऊंचे से घराने की, उनका तो बोलता है डंडा, शराइत तय किए हैं बहुत बहुत नीचा होकर के, शोहर का नाम तो मिला है लेकिन हक नहीं मिला। ये सब हो रहा है लेडीज घरों के अंदर बड़ी तेज़ी के साथ, अहले हदीस घरानों के अंदर, माफ़ कीजिएगा, ऐसे ऐसे घराने हमारी निगाह के अंदर हैं कि बीवी बांध देती है, तू शोहर किस काम का है, तुझे शोहर का हक नहीं है। अर्रिजालु क़वामून अला निसा का जो दर्जा रब ने दिया वो कहाँ रह गया फिर? ये तौहीद, ये ख्याल अगर हमारे जहन के अंदर है ना, अहले हदीस है तो अहले हदीस बस आमीन और रफ़ुल यदैन तक है। उसके बाद तजारतें देख लीजिए, अखलाक देख लीजिए, बद अखलाकी में अहले हदीस से बड़ा क्या मैं लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल करूँ, सबसे बड़ा गिरा हुआ अगर अखलाक के अंदर है तो अहले हदीस से, माफ़ कीजिए। अखलाक देख लीजिए, आदात देख लीजिए, ईमानी सिफात देख लीजिए, तजारतें देख लीजिए, माँ और बाप के साथ रवैया देख लीजिए और रिश्तेदारों के साथ रवैया देख लीजिए, और इस तरह की सारी मिसालें अहले हदीसों में सिर्फ आमीन और रफ़ुल यदैन तक है, माफ़ कीजिए। कहाँ खड़े हैं हम? हमें सोचना पड़ेगा, वक्त तो पूरा हो गया, बहुत इख्तिताम के साथ बिल्कुल आखिर की तरफ अपनी बात को ले जाकर चंद बातें कहूँगा और इंशाअल्लाह अपनी बात ख़त्म करूँगा। ये हमें एहसास करना पड़ेगा, दुनिया में आए हैं, इतना बड़ा ये लकब अल्लाह तबारक व तआला ने दिया, ऐसी जमात से, जमात हक्का से आप मुत्तसिफ़ हो, और उसके बाद ऐसी हरकतें अगर हमारे अंदर हों तो फिर हमें ज़ेबा नहीं देता, हमें होश के नाखून लेने चाहिए। कम अज़ कम लोग कहते हैं, ये कह देते हैं तुम तो अहले हदीस हो, तुम्हें तो नहीं करना चाहिए। लोग अक्सर कहते तुम तो अहले हदीस हो, यानी उनके लिए जायज़ है, वो कर रहे हैं, आप ना करें, आपको सच्चा मानते हो, आपकी बात माने ना माने, लेकिन ये बहुत बार अक्सर ये बात बड़ी आसानी से हमारे सामने आती है, आप अहले हदीसों के काम कर रहे हो, गुनाह के ताल्लुक से, किसी भी गुनाह के ताल्लुक से, शादी और ब्याह का मसला हो, चाहे वो हमारे तिजारतों का मसला हो, हमारे बोलचाल का मसला हो, हमारे रोज़ाना के उठक बैठक का मसला हो, उन तमाम के अंदर जो है ये अल्फाज हमें सुनने को मिलते हैं, तो हमें होश के नाखून लेने चाहिए। और सारे ही मुसलमानों के लिए खिताब है कि अगर कामयाबी की जिस सिफात के अंदर शामिल होना है, उन लोगों के गिरोह के अंदर शामिल होना है जिन्हें रब ने कहा है कि वो कामयाब हैं, तो कामयाब तो वही हैं जिन्होंने अपने अंदर इन सिफात को जगह दे दी है, जो रब के दीन के लिए तैयार हो गए हैं, रब के दीन की इशात के लिए लगे हुए हैं, अपने माल से, अपनी जान से, अपने मशवरों से, अपने वक्तों से, जैसे भी हैं तैयार है, तो अल्लाह की कसम जो वक्त और जितना पैसा और जितना आपका जो भी आपका लगा है दीन में, अल्लाह आपका कर्ज कर्ज़ाए हसना बढ़ा चढ़ा करके आपकी तरफ लौटा देगा। अल्लाह ने आपके जो दीन के लिए आप काम करते हो उसे कर्ज हसना कहा है कि वो मेरे ऊपर कर्ज है और मैं उसे तुम्हारी तरफ बढ़ा चढ़ा करके लौटा दूंगा। एक अमल भी अगर आप करते हो वो आपके लिए बेनिफिट्स है दुनिया में भी और आखिरत के अंदर।
इल्लल्लज़ीन आमनू व अमिलुस्सालिहात, वो जो ईमान लाए और ईमान लाने के बाद साइलेंट नहीं हो गए कि बस ईमान ले आए थे मुसलमान घराने में पैदा हो गए अब गुनाह की ज़िंदगी में लगे हुए, नहीं, आमाले सालिहा करते रहना पड़ेगा। आमाले सालिहा के अंदर नबी की तमाम सुन्नतें, ईमान की तमाम सिफात जो मैंने इशारतन आपको दी हैं, वो तमाम सिफात हमारे अंदर होंगी तो वो कामयाब है। और आगे अल्लाह ने फरमाया है व तवासो बिल हक़ी व तवासो बिस सब्र, ईमान वाला तो वो होता है जो आमाले सालिहा करता रहता है, साइलेंट नहीं होता है और हक़ की वसीयत करता है और सब्र की वसीयत करता है, लोगों का हक बात की तलकीन करता रहता है, हक समझाता रहता है, सब्र का दामन छोड़ता नहीं है, चाहे जितनी परेशानी आ जाए, जिस तरह की परेशानी आ जाए, हालात जिस तरह के बन जाए, एक ईमान वाला कभी भी अकीदा तौहीद का सौदा नहीं करता। लेकिन आज मुसलमान ज़रा सी परेशानी में सबसे पहले अपने अकीदे को बेच देता है, तावीज़ के नाम पर, चादरों के नाम पर, फलीते के नाम पर, और न जाने दम की बेशुमार किस्में आज मुस्लिम सोसाइटी के अंदर खोल दी गई हैं। फला मौलाना अंडे पर दम करते हैं बच्चा हो जाता है, फला मौलाना पानी पर दम करते हैं जिनके बच्चा नहीं होता बच्चा हो जाता है। बाकायदा आपके शहर के अंदर कई बैठकें चल रही हैं कि जिनके बच्चा नहीं होता है फला जगह जाइए वो अंडे पर दम करते हैं और उन औरतों को बच्चा हो जाता है, फला है कि वो पानी पर दम करते हैं और बच्चा हो जाता है। आप गारंटी ले, वो गारंटी ले रहे हैं, ये मुसलमान का अकीदा है। जब मुसलमान इस हद तक गिर जाएगा तो फिर अल्लाह की आफतें और बलाए आप जान ले, अल्लाह के बड़े अदाब जब आते हैं जब अकीदा तौहीद ख़राब हो जाता है। और जो मामूलाती गुनाह हैं, जो रोज़ाना के गुनाह हैं, उनमें अल्लाह तबारक व तआला काफ़ी हद तक छूट देता रहता है, लेकिन अकीदा तौहीद जब ख़राब हो जाता है, पूरी पूरी कौमों को अल्लाह ने अगर बर्बाद किया है तो उनमें बुनियादी वजह ये थी कि वो अल्लाह को छोड़ बैठे थे, गैरुल्लाह का दामन पकड़ लिया था, फिर अल्लाह उनकी बस्तियों को उड़ेल डाला। और उन बस्तियों की मिसाल कुरान करीम में दी है, और एक साथ ही अगर पढ़ना चाहते हैं तो सूरह काफ का आधा सफा के बाद से पढ़िए, उसमें कई कौमों का जिक्र यकसात अल्लाह ने कर दिया और पूरे कुरान में नाम ले ले करके, और कैसे और किस वक्त में और किस अजाब की किस कंडीशन में कौन सी कौम को कब अजाब दिया, उस पूरी सिचुएशन के साथ रब ने कुरान में उनकी दास्तान बयान की है। और यह तंबीह की है कि उनके लिए नहीं था, अगर खबरदार बाज नहीं आए, होशियार नहीं हुए, तो ये रहती दुनिया तक के हर उस गुनाहगार के लिए है, हर उस अल्लाह के नफरमान के लिए है, हर उस गद्दार के लिए है जो रब से गद्दारी कर रहा है, रसूल से गद्दारी कर रहा है, अल्लाह का खा रहा है 5 टाइम रिज़्क़, अल्लाह का नाम नहीं ले रहा और कहता है कि मैं कामयाब हूँ, वो कामयाब नहीं है, वो गद्दार है, वो खयानत कर रहा है दीन के अंदर, वो अल्लाह से दुश्मनी मोल ले रहा है। और अल्लाह से रसूल से दुश्मनी कौन मोल ले सकता है, ये तो अल्लाह का रहम है कि आज तक अल्लाह हमें माफ़ किए हुए हैं और रोजिया पर रोजिया दे रहा है, रिस्क पर रिस्क दे रहा है, तिजारतों पर तिजारतें, मकान पर मकान, ये तमाम चीज़ें अल्लाह ने हमें दे रखी हैं दोस्तों, ये कामयाबी की अलामत नहीं है। कामयाब बस महज वही है जो अल्लाह तबारक व तआला के इस छोटी सी सूरत जो कुरान में जो मैंने आपके सामने पढ़ी है वल असर, ये सूरह असर, इसके बड़ा मकाम है, इसकी बड़ी फजीलतें हैं, इसमें 4 सिफात रब ने बयान फरमाई हैं और इशारतन मैंने ईमान की सिफात आपको बयान फरमाई और मैंने आपको बयान फरमाया कद अफलाहा मन तज़क्का, वो कामयाब है जिसने अपने आप को पाक कर लिया तमाम गंदगियों से, तमाम गुनाहों से, तमाम नाफरमानियों से। कद अफलाहा मन ज़क्काहा, वो कामयाब हो गया जिसने अपने आप को, अपने नफ्स को पाक कर लिया। ऐसी कई मिसालें रब ने कुरान में दी हैं दोस्तों। तो कामयाब मैं समझता हूँ बात वादे हो गई है कि कामयाब कौन है और कामयाबी की अलामत क्या है। दुनिया की कामयाबी कामयाबी नहीं है, अल्लाह ने हमें दुनिया में भेजा है और दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए हम पर प्लस में ये एहसान किया, हमारे लिए बीवी और बच्चे बना दिए, भी कुरान में मौजूद है। अल्लाह ने हमारे ऊपर यह एहसान किया कि अशरफुल मखलूकात बनाया, इंसान बनाया, दुनिया में भेजा और दुनिया में अकेले क्या इंसान जीता, बीवी और बच्चे बना दिए ताकि लियस कुना इलैहा, उससे फ़ायदा हासिल करे, यह एहसान अल्लाह ने किया हमारे ऊपर।
और यह एहसान किया कि अल्लाह ने हमें दुनिया की ज़िंदगी में ये बेशुमार नेमतें दे करके इनसे फ़ायदा उठाने का हुक्म इतना दिया है जितना कि शरीयत हमारी ख़राब ना हो, हमारा ईमान ख़राब ना हो, हमारी आखिरत ख़राब ना हो। अगर इससे ज़्यादा दुनिया में चले गए, इससे ज़्यादा दुनिया के अंदर लग गए कि नमाजें गवा दी, नमाज ख़राब हो गई, आखिरत से हमारी जन्नत हमारे हाथ से निकल गई, तो हम कामयाब नहीं हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि रहमतुल आलमीन रब्बे ज़ुल जलाल हमें इन तमाम बातों पर अमल की तौफीक अता फरमा, और इलाहुल आलमीन कामयाबी की जितनी भी अलामत हैं, जितनी भी सिफात हैं, अल्लाह उन तमाम अलामत को, उन तमाम सिफात को पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमा। इलाहुल आलमीन मुसलमानों के हालात पर रहम फरमा, जहाँ के मुसलमान परेशान हाल उनकी परेशानियों को दूर फरमा, गैब से मदद फरमा। अल्लाह मुल्क भर के अंदर जो हालात बन रहे हैं, अल्लाह इन हालात में तमाम मुसलमानों की इज़्ज़त व आबरू की, माल व दौलत की, तजारतों की अल्लाह तो हिफाजत फरमा। अल्लाह हर जगह जहाँ भी मुसलमानों को सताया जा रहा है, अल्लाह उन सताने वालों को या तो ईमान की हिदायत दे, अल्लाह इस दुनिया से नस्तो नाबूद फरमा दे। अल्लाह तमाम तरीके से मुसलमानों के की गैबी मदद फरमा, उनके कारोबार के अंदर अल्लाह हलाल रोजियों की तौफीक अता फरमा। आमीन। वाखिरु दावा अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।